वालेकुम। तो इस वीडियो में बात करेंगे कफ यानी खांसी के बारे में। तो अगर आपके बच्चों या बड़ों में खांसी है तो इस वीडियो में आपको 5 ऐसे बेस्ट सिरप बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से आपकी हर किस्म की खांसी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। चाहे बलगमी खांसी हो या खुश्क खांसी हो या प्रोडक्टिंग कफ हो या ड्राई कफ हो या हुफिंग कफ हो, हर किस्म की खांसी इन सिरप के इस्तेमाल से ख़त्म हो जाएगी। तो इनकी कुछ वजूहत है जो कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो चलो चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं इन सिरप के बारे में। नंबर 1 पे हमारे पास आता है इन्वेंटिव सिरप। तो इनकी अगर हम प्राइस की बात कर ले तो ये आपको मार्केट में तकरीबन 370 या 380 रुपये के दरमियान जो है मिल जाएगा और ये एंथम कंपनी का है। तो इनका इस्तेमाल आप हर किस्म की खांसी के लिए कर सकते हैं, चाहे बड़ों में हो या चाहे छोटों में। तो इनका इस्तेमाल आप जो है 3 टाइम या 2 टाइम कर सकते हो खाने के बाद। तो नंबर 2 पे हमारे पास आता है प्रोस्पान सिरप। तो इनकी प्राइस की अगर हम बात कर ले तो ये आपको तकरीबन 270 या 280 रुपये के दरमियान में जो है मिल जाएगा। तो इनका इस्तेमाल जो है आप बच्चों या बड़ों में कर सकते हैं। तो ये अल्कोहलिक फ्री है और शुगर फ्री है। तो जो शुगर के मरीज़ है वो इन सिरप का इस्तेमाल कर सकता है। तो इनका इस्तेमाल आप सुबह और शाम जो है खाने के बाद कर सकते हैं। तो नंबर 3 पे हमारे पास आता है कार्बैक्स प्लस, जो कि प्लाटीनियम कंपनी का है और ये आपको मार्केट में तकरीबन 300 रुपये के दरमियान में जो है मिल जाएगा। तो इनमें प्लेन भी आता है और प्लस भी आता है। तो आप ये इनका इस्तेमाल अपने बच्चों और बड़ों में कफ़िंग के लिए कर सकते हैं, यानी खांसी के लिए आप इन सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह शाम खाने के बाद। तो नंबर 4 पे हमारे पास आता है आईलेक्सा प्लस सिरप। तो इनकी प्राइस की अगर हम बात कर लें तो ये आपको तकरीबन 300 रुपये के दरमियान में जो है मिल जाएगा। अगर ये आपको नहीं मिलता है तो आप कोफर प्लस भी ले सकते हैं। तो इनकी प्राइस की अगर हम बात कर लें तो ये आपको तकरीबन 300 रुपये के दरमियान में जो है मिल जाएगा। तो इनका इस्तेमाल आप सुबह शाम खाने के बाद जो है कर सकते हैं हर किस्म के कफ़ के लिए, चाहे बच्चों में हो या चाहे बड़ों में हो। तो नेक्स्ट हमारे पास आता है नंबर 5 पे कोरेक्स डी सिरप। तो इनकी प्राइस की अगर हम बात कर ले तो ये आपको तकरीबन 90 रुपये के दरमियान में जो है 120 ml जो है मिल जाएगा। तो इनका इस्तेमाल आप सुबह शाम खाने के बाद कर सकते हैं। तो इनके इस्तेमाल से आपकी हर किस्म की कफ़िंग जो है वो ख़त्म हो जाएगी, चाहे ड्राई कफ़ हो या चाहे बलगमी खांसी हो, चाहे उफिंग कफ़ हो या प्रोडक्टिव कफ़ हो। तो इनके इस्तेमाल से यानी इन सिरप के इस्तेमाल से आपकी हर किस्म की खांसी जो है ख़त्म हो जाएगी। तो अगर आपके बच्चों में खांसी है, मतलब आपके छोटे बच्चों में खांसी है, तो आप इन ड्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इनका वीडियो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या एंड स्क्रीन पे दे दूंगा। तो इनको आप जो है चेक कर सकते हैं और इनके बारे में मालूमात ले सकते हैं।